इससे होगा क्या? ये है ना? अब एग्जैक्टली तो नहीं पता, उसी बेल्ट में है कहीं। नहीं, आप पॉइंट तो ये सर्कल है ना? हाँ हाँ, आभार होती। बढ़िया लग रहा है। बट मुझे नहीं कर रहा है। अगर कपड़ा नहीं करोगे तो उस जगह कुछ करने लगे। कवच, हाँ, सुई की सुई छोटी कर दी। इससे खून चलने लगेगा सर। हाँ, इसमें ब्लड सर्कुलेशन शुरू हो जाएगा। इसको इंजेक्शन है। ड्रिल है। दुर्गति हो गई है। अरे नहीं यार, तो इंसान को नहीं आएगा तो क्या जानवर को थोड़ा आते हैं? बात तो सही है। फिर हो रहा है। छू के देखो इनको। छू तो लो, ऐसे तो हम तो ये तो लगा रखे और हम तो पकड़ रखे, आप भी तो टच करो। करो। अरे ऐसे नहीं तो जल्दी करंट नहीं दौड़ता है, वायर आ रहा है? नहीं तो जब तक नहीं आया। हाँ? नहीं आ रहा है? मत करो सर प्लीज, आने के चक्कर में। हाँ, आप में आप तुम्हारा बता पीएम ऑफिस रोड बना, बस करो कि तुम कैमरा मैन बने। तुमको ही भेज देंगे। तुमको नहीं चाहिए इस बात में मांग ना कि फोटो भेज दो। तुमको ठीक होने से मतलब। तुम हो जाओ। बैठ जाओ, बैठ जाओ। आप खड़े होते ही बात करते थे, फिर और उनको माइंड ऐड कर दिया और नींद आती रात को? रात को सोते सोते पेन तो नहीं हो रहा है? नहीं सोते वक्त तो नहीं हो रहा है, करवट को तो बहुत से। ये जाएगा धीरे धीरे ऐसे, आप बिल्कुल टेंशन मत लो इसकी। हमको टेंशन नहीं सर, बस ये बता दो आप पकड़ में आ गया कि क्या? पकड़ में आ गया ये तो देखो, तो पकड़ में आ गया तभी तो इसका ट्रीटमेंट चल रहा है। और बस इसका मसल्स फ्री होना बहुत बड़ी बात है, सबसे बड़ी बात है इसका मसल्स को जो टाइट हुआ है ना, जब बस तक हमको ये टेंशन है कि सही बीमारी पकड़ में आ जाए बस। हम तो आपकी हेल्प के लिए बोल रहे थे कि अगर कुछ गैप या कुछ उस तरह का हो तो आप बता दो, हम करा के दिखा दें आपको, ताकि हमको कोई
सांस लो एक बार, पूरा ढीला करो, पूरा ढीला, सांस लो, सांस लो, सांस लो, छोड़ो, एक बार लो, दोबारा सांस लो, छोड़ो, ऐसे लो, ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे लॉक, इसको छोड़ो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, ये यहाँ रखो ऐसे, ठीक है। हाँ, बॉडी तो मस्त बना रहा है। खड़े होने पर उस साइड से उठा, साइड हो, उठते वक्त तेज पूरा जाम लगता है। उठते वक्त हल्का जैसे भी उठी ना ये अच्छा जा रहा है एक खड़े हो जाओ। ढीला ऐसा लूज गैस की बहुत दिक्कत होती है तो लेट गैस की बहुत दिक्कत होती है लेट गैस होती है।